इन्फिनिक्स स्मार्ट 4 प्लस। अगर आपके फ़ोन में ससराहट की आवाज़ आती है फ़ोन उठाते वक्त, तो इसको पूरा, इस वीडियो को पूरा देखिए, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं आपको ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको आपको बिल्कुल आसान होगा बनाने में। माइक वाइक चेंज नहीं करना है, बस वीडियो को ध्यान से देखें। हेलो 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 हेलो